हालेलुया, सबको जय मसीह की, प्रेज द लॉर्ड। मेरा नाम पॉल तारिक खान है और जेसी क्रिएशन हीलिंग मिनिस्ट्री यूट्यूब चैनल में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। और मैं आज वचन शेयर करना चाहूँगा, खुदा का कलाम शेयर करना चाहूँगा। इसे संहिता में लिखा है कि खुदावन बोलते हैं कि धर्मी के तंबुओं में से जय जयकार की ध्वनि सुनाई पड़ती है। हालेलुया। और ये ध्वनि किस प्रकार की है, ये जय जयकार किस प्रकार का, ये तंबू किस प्रकार के हैं? ये तंबू आप और मैं है, आप और मैं है। हालेलुया। ये तंबू विश्वासी हैं, हालेलुया, जिनके अंदर से जय जयकार की ध्वनि सुनाई पड़ती है। तो कहने का मतलब ये, आप किसी भी परिस्थिति में हो, आप कैसी भी परिस्थिति में हो, आप दुख में हो, बीमारी में हो, किस में भी हो, कलेश में हो, डिप्रेशन में हो, टेंशन में हो, कोर्ट कचहरी के मामले में हो, किसी चीज़ से आप गुजर रहे हो, स्ट्रेस से गुजर रहे हो, तो खुदावन उस वक्त के लिए भी कलाम हमारे लिए कहता है कि उस वक्त भी हमारे तंबुओं में से, हमारे जीवन है जो तंबू है, उसमें से जय जयकार की ध्वनि आनी चाहिए। हालेलुया। जय जयकार की ध्वनि आनी चाहिए मेरे प्रिय भाइयों बहनों। और वो तंबुओं में से जय जयकार की ध्वनि आनी चाहिए, क्योंकि वो तंबू आप और मैं है। वो तंबू सुनसान न रहे, वो तंबू उजाड़ न रहे, वो तंबू एकदम मायूस ना रहे, पर हर समय उन तंबुओं में से जय जयकार की ध्वनि सुनाए देनी पड़नी चाहिए, क्योंकि हमारा परमेश्वर जयवंत है। हालेलुया। तो हम उसकी जय जयकार करें, कोई भी परिस्थिति हो, तंबुओं में से जय जयकार की ध्वनि आनी चाहिए। और तंबू आप और मैं है। हालेलुया। तो सबसे छोटा सा वचन शेयर करना चाहता था, कैसी भी परिस्थिति में हो, आज आप एक तंबू है परमेश्वर की नज़र में, और उसमें से परमेश्वर चाहता है कि आपकी हर परिस्थिति में, आपके तंबू में से, आपके जीवन है जो तंबू के समान, उसमें से जय जयकार की ध्वनि आनी चाहिए। सबको जय मसीह की, प्रेज द लॉर्ड।